आरु पापा का हो? एक बात कही। बोला। एक वॉशिंग मशीन लाई देता। का करे? कपड़ा धोत धोत हमार हाथ दुखे लगत बा। जाना कपड़ा धुली तो वही से। अच्छा। कितने का आई? ज्यादा नहीं, बस 15,000 की। अच्छा। बस खाली 15,000? हाँ। अच्छा एक बात बतावा। हाँ। जब 15 लाख रुपया लगा तो से बियाह का तो लिया तो से ना धोआ था तो का गारंटी बा 15,000 की मशीन धोई दी? अरे बाप रे। खतरनाक लोग हैं।